बात आती है वात की। अब वात रोगों में क्या देते हैं, ये थोड़ा सिंबॉलिक थोड़ा सा बता रहे हैं। अभी पूरा तो करीब 20-25 प्रोडक्ट हैं इसमें। ऑर्थो केयर भी है इसके अंदर, स्वासारी क्वाथ भी है, पंचकोल क्वाथ भी है इसमें, पीड़ांतक तेल भी है इसमें, पीडानिल स्प्रे भी है, पीडानिल ऑइंटमेंट भी है, अलग अलग प्रकार के सारी चीज़ें। तो मूलतः एलोवेरा और गिलोय का जूस पिलाते हैं थोड़ा गर्म पानी में, और इसके साथ ही पीडानिल गोल्ड 1-1 या 2-2 खा लो। 2 से 4 महीने में, 2 से 4 महीने में आपका रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट जैसे स्वासारी आदि से अच्छा होता है, ऐसे इससे पूरा आपका स्केलेटन सिस्टम। एलोपैथी में स्केलेटन सिस्टम को स्ट्रेंथन करने के लिए दे हैव नो मेडिकेशन, सिंगल मेडिसिन नहीं है उनके पास में कोई। वो क्या करते हैं, पेन किलर, वो क्या देते हैं, स्टीराइड, हड्डियां और कमजोर कर देते हैं। अब देखो दवाई दे रहे दर्दों को दूर करने के लिए, हड्डियां कमजोर कर दी, साथ में ऊपर से डायबिटीज कर दी। स्टीराइड से डायबिटीज होगी, स्टीराइड से आंखें खराब होगी, स्टीराइड से ऑस्टोपेनिया, ऑस्टोपोरोसिस, आर्थराइटिस और हो गया। और हम मूर्ख, वो तो मूर्ख, हम महामूर्ख जो खाने वाले हैं। अब ताली बजाओ अपने लिए, तुमने खूब महामूर्खता की है, बड़े सियाने हो। चलो कम से कम अपनी मूर्खता का अनुभव तो किया तुमने सुबह सुबह। अर्थराइटिस की दवाई के नाम पर क्या खा रहे, पेन किलर, क्या खा रहे, स्टीराइड, क्या लगा रहे, बायोलॉजिकल। बैठो महात्मा जब मंडू का आसन करो, हाँ 1,000 बार किया आपने ऐसे मंडू का आसन, योग मुद्रासन। आप गोमुखासन करो जी, देखो भस्त्रिका कपालभाति के साथ साथ करो। आश्चर्य की बात है, कोई इलाज नहीं है एलोपैथी में अर्थराइटिस का, जोड़ों के दर्द का, शैटिका का, सर्वाइकल स्पॉन्डिलाइटिस पेन का। और अर्थराइटिस के 10 कारण है। अब सिम्टम्स की अलग चीज है, अंदर सिस्टम क्या गड़बड़ हुआ, गड़बड़ ये हुआ कि तुम्हारे ऑस्टियोब्लास्ट क्लास सेल्स इम्बैलेंस हो गए, बोन फॉर्मेशन, बोन रिजर्प्शन गड़बड़ हो गया, तुम्हारा ESR बढ़ गया, तुम्हारा CRP लेवल बढ़ गया, तुम्हारा यूरिक एसिड बढ़ गया, तुम्हारा RA बढ़ गया, ANA एवियन बढ़ गया, तुम्हारा कैल्शियम घट गया, फास्फोरस अंदर से घट गया, तुम्हारा D और B12 की डेफिशिएंसी हो गई। दीज आर द कॉजेज ऑफ अर्थराइटिस। और एलोपैथी में पेन किलर, स्टेरॉइड और बायोलॉजिकल, इससे ज़्यादा महामूर्खता का काम और क्या हो सकता है। अब इसलिए हमसे तो बैर बांध ही दिया है एलोपैथी वालों ने, पहले से बांधे बैठे थे। और बांधो भाई, अब जिसको जो करना है करो। हम तो लोक कल्याण के लिए, संसार को रोगों से और दुखों से मुक्त बनाने के लिए जी रहे थे, जी रहे हैं और जीते रहेंगे। लाख कोई विरोध करे, क्या फर्क पड़ता है किसी के विरोध और समर्थन। अच्छा, लोग कहते हैं बाबा जी अब तो आप इतने बड़े हो गए हो, करोड़ों लोग आपसे प्रेम करते हैं, आप क्यों पंगा मोल लेते हो। आप जो है वो एक शब्द बोला जाता है, आप अजात शत्रु क्यों नहीं बन जाते। मैंने कहा अजात शत्रु तो भगवान राम भी और भगवान कृष्ण भी नहीं बन पाए, तो रामदेव की औकात क्या है। उनको भी रावण शत्रु मानता तो मानता था ना। भगवान कृष्ण को कंस, जरासंध आदि अपने शत्रु मानते तो मानते थे ना। तो रावण और कंस के, दुर्योधन के वंशज अभी भी जिंदा है, वो रामदेव को जिंदा नहीं देखना चाहते। करने दो ना, तुम क्यों खा रहे हो। चलो वो तो जो करे सो करे, तुम अपने ऊपर अत्याचार क्यों करते हो। तो ये अर्थ पीडानिल गोल्ड, फिर अंदर से ऑर्थोग्रिट, फिर जिसकी आवश्यकता के अनुसार। ये शिलाजीत भी बहुत जबरदस्त है। हमने शिलाजीत लगभग 1/4 मूल्य पर उपलब्ध कराई है। और एक कंपनी है, अपने आप को आयुर्वेद की सबसे पुरानी कंपनी होने का दावा करती रहती है। हमने ये गोल्ड कैप्सूल, स्वर्ण शिलाजीत, स्वर्ण भस्म मिला करके शिलाजीत के कैप्सूल तैयार किए, बड़े जबरदस्त। और
सामान्य शिलाजीत के ड्रॉप भी है, शिलाजीत लिक्विड भी है, जो थोड़ी काली काली जिनको लेने की आदत पड़ी हुई। हर आदमी ना एक परसेप्शन बना लेता है शिलाजीत ऐसी होगी, तो कुछ गोली खाते हैं, कुछ कैप्सूल लेते हैं शिलाजीत का, कुछ जो है शिलाजीत के ड्रॉप, ये डालना आसान है, दूध के अंदर डाल के पी लो। फिर ये स्वर्ण शिलाजीत, ये नया प्रोडक्ट है। हमने कुछ लोग शिलाजीत गोल्ड के नाम पर खूब लूट खसोट कर रहे थे, और हमने टेस्ट कराया तो कई किलो खरीदने पर उसमें थोड़ा सा ही पता लगा कि हाँ कुछ स्वर्ण डाला हुआ है। लोग बहुत आयुर्वेद में स्वर्ण के नाम पर, चांदी के नाम पर, रजत बोलते हैं चांदी को, स्वर्ण के, गोल्ड, सिल्वर, मोती, इनके नाम पर खूब लूटपाट मस्ती आपने देखा। 15-20 साल हो गए होंगे। सोना चांदी च्यवनप्राश, मैंने च्यवनप्राश लेके चेक करवाया, उसमें ना सोना ना चांदी। तो फिर मैंने कहा भाई इस पे तो केस हो सकता है। बोले जी केस करोगे तो बोल देंगे हमने तो सोना चांदी च्यवनप्राश नाम रखा हुआ है। अब हमारी माँ का नाम पूज्य माता गुलाब देवी है, तो गुलाब का फूल थोड़ी, बोलो नाम है। ऐसे ऐसे तर्क है इनके पास। फिर बोला हमने उसमें सोना और चांदी का 2-2 इंच का वर्क डाल दिया। अब वर्क की कहानी सुन लो ये अमीर लोगों, सोना चांदी की वर्क की मिठाई खाते हो, जो तुम ऊपर से खाते हो सीधा लैट्रिन से बाहर निकलता है, 1% भी एब्जॉर्ब नहीं होता है। तो मैंने पूछा, मैंने कहा ये लगाते क्यों और खाते क्यों? बोला अमीर लोगों की चौंचले हैं। सोना चांदी कच्ची चांदी और कच्चा ही सोना है, उसका बारीक बारीक परत सी बना दी, वो डाइजेस्ट हो ही नहीं सकता, कच्चा है। कच्चा सोना चांदी क्यों खा रहे हो? उसको सोना चांदी के बर्तन में पानी रख करके पियो तो उसका ऊर्जा का असर आता है, वो साइंटिफिक है। फिर ये क्यों खा रहे हो? खाली अमीरों के चोचले, अमीरों के चोचले, और बनावट है पूरी दुनिया तो इसी पे चल रही, ग्लैमर है साहब। आम आदमी तो मिठाई मिल जाए उसके लिए वही बतेरा है, और इसको जब तक सोना लगा हुआ ना देखे ना तब तक इसकी आंखें चमचमाती नहीं। हाँ, चमचम पर भी चमचम, वो रसगुल्ले को चमचम बोलते हैं ना, थोड़ा अलग सा किस्म का बना दो, थोड़ा लंबा लंबा सा, फिर उसमें रस थोड़ा सा टपकता रहे, कुछ पता नहीं क्या है। सोने वाला चाहिए, सोने चाहिए। सोना चांदी हीरे मोती खाने हो तो एक हमने कैप्सूल बना रखा है 100% प्रामाणिक तरीके से भस्म तैयार करके, उसका नाम रख रखा है आयु प्राइम। सबको बूढ़ा नहीं होना, तो जिनकी उम्र 40-50 साल की हो गई और आप बूढ़े नहीं होना चाहते तो आयु प्राइम खा लेना, एक कैप्सूल सुबह उठते ही पानी के साथ। खाली पेट खाने से पूरा हजम हो जाएगा, नहीं तो वो भोजन के साथ वो दवाई मिल कल के फिर वो शरीर को बहुत मेहनत करनी पड़ती है उसको निकालने में। जो भी अब वो 500 रुपए का एक कैप्सूल है, सबसे महंगी दवाई अभी तक मैंने वही बनाई। और किसके लिए बनाई? SLE, MS, MND, ऑटोमेन डिजीज, और जिनका शरीर कोई दवाई काम ही नहीं कर रही थी, शरीर ढहा जा रहा था, एकदम उठते बैठते चक्कर आ रहे थे, इतनी कमजोरी आ गई थी, उनके लिए तैयार करवाया। खैर, तो आपको 2 बीमारियों में सबसे ज़्यादा अंदर शरीर कमज़ोर होता है। एक आर्थराइटिस में डिफॉर्मेशन होता है, हाथ पैर टेढ़े मेढ़े, ये वो सब चीज़ें। तो न्यूट्रिला ऑर्थो केयर, और डायबिटीज़ में डायबिटीज़ केयर। तो ये अंदर की अंदरूनी कमजोरी नहीं आएगी। बाकी प्राणायाम कर लेना, सारे थेरेपियाँ यहाँ करवाते ही है, वात मोक्षण, रक्त मोक्षण, श्रृंगी चिकित्सा जिसको कहते हैं। फिर वात मोक्षण, रक्त मोक्षण, एक्यूप्रेशर, एक्यूपंक्चर, फिर योगिक कायोप्रैक्टिक कराते हैं, योगिक फिजियोथेरेपी कराते हैं, फिर अलग अलग प्रकार के अभ्यंगा करवाते, सन थेरेपी करवाते, उपवास थेरेपी करवाते, और बस्ती बाह्य और आंतरिक दोनों ही। एक एक बीमारी का 10-10 तरह से सिम्टोमेटिक और सिस्टमिक दोनों तरह का इलाज करवा रहे हैं। ये है महिमा, ये है महिमा आयुर्वेद की। और इसीलिए कितने भयंकर आर्थराइटिस हो गया, इसी से ठीक हो जाएगा। अभी 4-5 नई दवाइयाँ और तैयार की है।
प्लेटोग्रिट प्लेटलेट्स को बढ़ाने के लिए, और हीमोग्रिट हीमोग्लोबिन, हीम जूस भी देते हैं हम यहाँ, हीम जूस पिलाते भी, अनार गाजर चुकंदर पालक मेथी, अभी तो बथुआ भी आ गया, बथुआ मेथी, इस जो हरे शाक है वो भी हमने अभी डाइट में सम्मिलित करवा दिए। हीमोग्लोबिन जिनका कम है वो जूस पिलाते भी, उसी जूस की बस्ती भी देते हैं। तो पूरा अपने आप एक सप्ताह में मैंने 7 से 14 तक हीमोग्लोबिन देखा है। प्लेटोग्रिट से 7,000 से 70,000, और 2 सप्ताह में तो मैंने 2-2, 3-3 लाख लोगों का प्लेटलेट बढ़ते हुए देखा है। इतना जबरदस्त औषधीय प्रयोग पूरी दुनिया में कहीं नहीं है जो पतंजलि ने तैयार किया है। प्लेटोग्रिट जबरदस्त साइंटिफिक मेडिसिन, पूरा रिसर्च एविडेंस के साथ, ऐसे नहीं। फिर ये हीम जूस, हीम बस्ती, और ये हीमोग्रिट, ये जो है हीमोग्रिट, ये नई औषधि बना बड़ी ज़बरदस्त। फिर ये अर्जुन की छाल तो देते ही है, हृदयामृत, अर्जुन की छाल, कार्डियोग्रिट आदि। तो अर्जुन की छाल को कौन उबाले कौन पकाए, तो अर्जुन की छाल और दालचीनी दोनों का एक्सट्रैक्ट मिला करके और ये गोली तैयार कर दी। और गोली की शेप भी हमारे डॉक्टर अनुराग वार्ष्णेय बड़े मज़ेदार डॉक्टर हैं, बोले समझिए हार्ट की दवाई है तो थोड़ा सा दिल में खून बहुत बहता है तो लाल होना चाहिए, और फिर ये दिल जैसे आकार की होनी चाहिए, तो टैबलेट में ही दिल बना दिया। तो जिनका दिल कमज़ोर है वो ये खा लेना। अर्जुन की छाल को अब उबालने का झंझट खत्म कर दिया। ये अर्जुन घनवटी बड़ी ज़बरदस्त है, अर्जुन घनवटी। हमने तो लौकी भी, जो नाक मुंह सिकोड़ते थे, लौकी घनवटी भी बना रखी है प्रमादी लोगों के लिए। ये नई नई औषधियां भी, चाहे वो प्लेटोग्रिट है, चाहे वो हीमोग्रिट, अब ये नहीं बताइए आपको, अर्जुन घनवटी है। अभी तो बड़े शहरों में लोगों को नीम और पीपल के पत्ते नहीं मिलते थे, तो अभी यहाँ पतंजलि वेलनेस के लिए तो तैयार कर दिया है नीम और पीपल घनवटी भी। अब हमारे पास साधन है,